हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर चैनल द ऑरा। पता है वेलकम बहुत दिनों बाद हो रहा है, उसके लिए तहे दिल से शुक्रिया तो नहीं, माफ़ी। बट इस कोरोना की वजह से हम लोग रेगुलर कंटेंट नहीं डाल पा रहे हैं, तो उस चीज़ को ओवरकम करने के लिए मैंने सोचा कि आज क्यों ना घर से निकला जाए। मेरे घर से जस्ट 2 किलोमीटर के डिस्टेंस पे पहाड़ी है जिसको हम लोग कहते हैं कि जोबला पहाड़। कि ये एरिया जादूगोड़ा मोड़ से जस्ट 1 किलोमीटर के डिस्टेंस पे पड़ता है, ऑन द वे टू रंकनी मंदिर। जी हाँ, अब ज़्यादा बकवास करके फ़ायदा नहीं है, मैं सीधा आप लोगों को लिए चलता हूँ स्पॉट पे जहाँ पे मैं गया और उस माहौल को मैंने एंजॉय किया। तो यह कुछ नज़ारा आपके लिए, तो चलिए सीधा चलते हैं स्पॉट पे। ये पेड़ ना, क्या बोलते इसको? हम लोग तो ऐसे नाम दिया दिरबो। दिरबो का पेड़, जो कि हमारे चाइल्डहुड डेज में हम लोग इससे खेला करते थे। तो इस खेल का डेमोन्स्ट्रेशन हमारे दोस्त मिस्टर अमरदास वो करके दिखाएंगे। कागज है तो नहीं, पहले हम लोग को बताओ कि इससे होगा क्या, मतलब बीजे तो करके चिल्लाएंगे तो चलेगा वो। अच्छा, तो ये एक उस पेड़ का ये जो बीजा है, इसमें हम लोग को ओ करके चिल्लाना होगा तो ये चलेगा। तो लेट्स सी दिस एक्सपेरिमेंट। बचपन की यादों को ताज़ा किया जाए। वेट, अब पेपर चाहिए इसके लिए ना, रुको, चलेगा। रुक जा। देखो अभी ऐसे वैसे है ना। हम्म। दिरबो देख रहा है? हाँ, फिर से करो। दिरबो फिर से कर, बड़ी मस्त है। चल रहा है ना? ओ देख रहा है, घूम रहा है ना? या दिरबो चल रहा है ना? देखा? रुक और एक बार अच्छा से करता, बड़ी मस्त लग रहा। रुक जा। ओ चला। Empty streets, but I kept searching for